जिसको खांसी होती है ना, खांसी, जिसको खांसी होती है ना, वो तो नहीं देखता है। खांसी है? नहीं। खांसी खत्म हो गई? दवाई पी लिया? फिर क्या हुआ, सही हो गया? कैसे सही हुआ दिखाओ। अब खांसी आ रही है? करो ऐसे। आ रही है। सही हो गया? करके दिखाओ। करो। खांसी तो आ रही है। क्यों नहीं आती है? तो तुम नहा सकते हो। खांसी खत्म हो गई ना, तो अब नहाओगे? नहीं। क्यों? अच्छा तो खाना तो खा लो। डोसा डोसा खाओगे? नहीं। क्यों? नहीं करना। पर क्यों नहीं खाओगे? वो अच्छा नहीं लगता है। डोसा अच्छा नहीं लगता? नहीं। किसी ज़माने में तो तुम्हारा फेवरेट हुआ करता था। तुमने स्टेटमेंट बदल दी। अभी तो बताओ। तुमने कहा था मुझे खा